ये पैर को पकड़ना है, याद रखिए। पैर को क्यों पकड़ना है? नहीं, बॉडी स्ट्रेच। वो नहीं गिरने का रीजन हो तो सिर्फ आप लोग आसानी के लिए मैंने बोला था। एक्चुअल में हमें स्ट्रेचिंग क्रिएट करना है, हम ट्रैक्शन दे रहे हैं। ट्रैक्शन देने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वहां पे लॉक करके तभी तो हम खींचेंगे, तभी तो ट्रैक्शन आएगा ना। अगर वो लॉक नहीं रहेगा तो हम जब खींचेंगे तो बॉडी तो ऑटोमेटिक उसके साथ आगे की तरफ आ जाएगी ना। इसके लिए पैर को लॉक करना है, राइट? समझ में आया? हमेशा जो नॉकिंग होगा वो चीन के ठीक नीचे होगा, ना कि इधर ना कि इधर, ठीक है? अगर इधर हो रहा है तो आपको बीच में लाके रखना है हमेशा। लॉकिंग जो होगा वो यहाँ से होगा, राइट? फिर कान के ठीक नीचे ये हिस्से में इसको पकड़ना है यहाँ से,